तो हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल की ब्लॉग्स पर। और आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, मैं नया वीडियो लेके आ चुका हूँ और न्यू वीडियो है फ़ोन। तो मेरा दूसरा वाला फ़ोन था Lenovo A10, वो फ़ोन बिगड़ चुका था और वो पानी में भी गिर चुका था। तो पानी में गिरा और पूरा उसमें पानी घुस चुका था। तो मैंने सोचा कि इसको अब अनबॉक्सिंग करते हुए इसको और स्क्रू से खोलते हैं और हम देखते हैं इसमें क्या है। और पानी घुस चुका है तो हम ठीक करने के लिए ट्राई करते हैं कि यह ठीक होता है या नहीं। तो फ्रेंड्स, चलो ठीक करते हैं। ऊपर वाले की कृपा होगा तो ठीक हो जाएगा, वरना तो नहीं होगा। तो चलो फ्रेंड्स, हमारे वीडियो का अच्छा लगा तो लाइक करना। तो चलो।
Some keep a diary, seems like a fantasy, but it may require some love and desire, something to cover me.